क्या रहते वैसे ठीक है। मैं आपको मना तो सही दे यूट्यूब चैनल फ़र्क खली रवान ते व्यूवर असां ने मेरे दादा बुनाल बारू चक्कर लावन ये बोर देख लिया से असा के में बारू चक्कर लाऊं जो मेरे दादा बु हमदे पे मुश्किल चेक बारू असा जुलदू ठीक है। कोई भी बोल हम मेरा हीरा झुमर में लगे बाबू जल्दी कर बोल आहा ये दिया सब पीछे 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 इतना क्या मेरे और सारी टॉस में मेरे भी झुमर पाती है ते हुन बाबू वाली मोटरसाइकिल कर ही दिने अस और मोटरसाइकिल ते बैठे मैं सैर करने वेंदे हां जी लो सारे मोटरसाइकिल ते बैठ गए बाबा बैठ गयो अना मेरी भेण बहनी पी दे हनान में पे हनान बहु यार लो ये ऊपर साउंड में दे कल ये सारी दरबार ये भी पार्क चिल्ड्रन पार्क है ये सारा टैक्सी स्टैंड है और सामने रेस्ट हाउस है ये सारा स्टेडियम है सारा क्रिकेट स्टेडियम ये मेरा स्कूल है गवर्नमेंट बॉयज हाई सेकेंडरी स्कूल ये अल्फ्रीड पार्क का साथ मेरी व्यूवर अपने कोट मिशन रेलवे स्टेशन थे मेरे दादा अबू आखने आज तक उठी रेलवे स्टेशन नहीं कहना और वही मत लिखा ओ है वे व्यूवर अपने रेलवे स्टेशन पहुंच गए देखो इतनी 4-2019 को ट्रेन बंद थी सिर्फ एक कमरी खुशहाल ट्रेन वो ही बंद थी उन्हें सेख रहा हूँ तो बोरे कमरे में वो अंकल बैठे हुए खाली हंसते तो मैंने भी ये बड़ा सेख रहा हूँ हाँ ये इंतज़ार का है हम खबर में ना इंतज़ार के लिए ये पता नहीं क्या देख लूँ ये सारा रेलवे स्टेशन है पहले बुआ बाद में सारा वीरान थी देखो इतू है ना टिकट ही मिलना इतू टिकट ही नहीं लिए थे मेरे को गेट कितने हैं गेट नहीं पासों से ये चेयर है इधर आओ ये देखो और ट्रेन वाला पास ये है जो टिकट सारा रेलवे स्टेशन है ये पार्सल दफ्तर है जो पार्सल में ये है सारा रेलवे स्टेशन हूँ बस एक कमरे बड़े पहले बुआ बाद ना हो बिल्कुल वीरान थी गए वो 3 साल पहले ट्रेन आंदी हूँ वो ट्रेन ही बंद थी गई सारा वीरान था ये पता नहीं क्या कमरे सारा ये इंतज़ार का जवाने दे जरा पिछला वो लेडीज जाए देखो ओ बाल सारे में बस खराब थी ये लगते खुला पे हमने स्टोर रूम बना पे रेलवे स्टेशन में ये सारे रेलवे स्टेशन है ये देखो इतने में एक जवान बैठे ए भीड़ बढ़िया वदन ए वन दो पतरियां हां ए पतलियां सुनियां ए देखो ये सारा ये मेरी पतली है कि नहीं मेरा ये देखो मेरी पतली है हां
ये सारे ट्रेन आमदे हैं। हिंदी पतली है कि नहीं? ये सारा रेलवे स्टेशन है। इतने भी होने तक अगो दिखे ना जूम का दिखना को मैं वेना नहीं तक नजर आंदा पियो से और जी तू मेन तो सड़क गुजरती पे ना जी तू सड़क बंद कर दें ओ है ठीक है वो इशारे लगे खड़े हुए अगो भी तो बस वीडियो इस फैशन मस्जिद दा ना विजिट करवाया से ओहू पासे यही रेलवे स्टेशन ही पासे वो सारा रेलवे स्टेशन है इतना वो देख दूँ क्या है ये भी शायद इंतज़ार नहीं क्या चीज़ है ये में इशारे से इशारे होने ना ये वो चीज़ें उन्हें होने के सामान दे ट्रेन से लेंदा अपनी कुछ क्या ये देखो तो लेते हैं खाना भी है ये सान उतरे हैं खाना ये देखो तो ये पता नहीं क्या है देखो टूटना हुए ये देखो इतना चिकन है ये देखो तो पता नहीं चिकन इशारे में चीज़ें हैं देखो रेलवे स्टेशन है उतला पास होना तलवे पास ये देखो ना तो उतने एक तले में नहीं बेको बेचती उतने में भी तले में नहीं ये सामने ना ये सब तले में देती हूँ ये देखो क्या है पता नहीं क्या है रेलवे स्टेशन खुफिया जगह चंद्रा वो देखो तो मुझे जैसा फैशन मस्जिद विजिट करवाया से और देखो और देखो और फैशन मस्जिद है वो है फैशन मस्जिद ये और सा वापसी में वो सारा पहले आबाद होंदा और सारा वीरान चीज़ें हूँ बस घर जेरे क्वार्टर वो भी सारे ख़राब चीज़ें ठीक है ना ये सारा रेलवे स्टेशन ना